ये हैंगिंग व्हील खराब हुआ है। ये हैंगिंग व्हील है, यहाँ पे ये स्क्रू है उसका, इसको आप निकालेंगे तो ये पट्टी निकल जाएगी। यहाँ पे एक पट्टी है, वो स्क्रू निकलने के बाद ये पट्टी निकल जाती है। ये दोनों तरफ ऐसे ही रहते हैं। अब इसको खींच लेंगे ना, ये आराम से निकलेगी। ये देखिए, ये इसी तरह निकल जाती है। ये दोनों तरफ होता है, लेफ्ट राइट में। इसको आप ऐसे निकाल सकते हैं। ये देखिए, दूसरी तरफ भी इसी तरह ये पट्टी रहती है। इसको आप खींच लेंगे, ये भी निकल जाएगी। इसी तरह ये दरवाज़ा बाहर निकलेगा। और ये व्हील है, हैंगिंग व्हील है, जो स्लाइड करके आप जहाँ पे इसको जगह है निकलने की, वहाँ से आप इसको निकाल सकते हैं। इसी तरह इसको यहाँ से आप निकाल सकते हैं। ये हैंगिंग व्हील है, ये निकल जाएगा ऐसा स्लॉट करेंगे तो। ये देखिए, पूरा टूट ही गया है। ये देखिए, तो पूरा वो टूट ही गया। ये कुछ नहीं बचा है। ये देखिए, पूरा टूट गया। ये भी खराबी है। अभी सेम हम लोग इसी कंपनी का ये पुराना वाला, ये नया, ये जब इसके साथ स्क्रू ये सब आ जाता है। ये देखिए, ये है हैंगिंग व्हील। अभी चेंज कर देंगे, पूरा ख़राब हुआ है, नया डाल देंगे। पुराना वाला है, नया वाला। अभी इसको फिटिंग करके हम लोग नया डाल के आपको दिखाएंगे। जैसे निकाला वैसे ही फिट कर सकते, इजी है ये फिट करना। अभी हम लोग उसको फिट कर देते हैं। ये देखिए, ऐसा फिटिंग कर देने का। ऊपर प्लेट, बीच में नट। ये नट टाइट करने के लिए अच्छा रहता है। ये हिलेगा नहीं, फिर बाद में उधर जाने का फिटिंग करने में इसको टाइट कर देने का। तो ऐसा दूसरा भी फिटिंग कर लेंगे। दूसरा भी ऐसा ही सेम बनाने का, सेम टू सेम ऐसा ही बनाने का। ये तो एडजस्टेबल कर देंगे, लेकिन ये जो नट है ये होल्ड करने के लिए है, चेक नट। उसको टाइट कर सकते हो तो स्क्रू हिलेगा नहीं, इसलिए उसको फिटिंग किया जाता है। ये ऐसा फिटिंग करके हम लोग उसको लगा देंगे। और ये दरवाजे में जाएगा, ये दरवाजे में जाएगा। ये नीचे रहेगा, ये दरवाजे के नीचे। दूसरा भी बना के ऐसा सेम बना देंगे और उसमें फिटिंग कर देंगे। ये अच्छा क्वालिटी का है, ये हम लोग बाद में उसको भी लगा देंगे। अभी ये सेम हो गया है ना, सेम वैसा दूसरा भी ये बना देंगे, ये वाला वैसा ही सेम।
ये देखो ऐसा फिटिंग हो जाता है। किसी अकेला भी आप कर सकते हैं। अकेला भी आप ये फिटिंग कर सकते हैं, कोई ये दिक्कत नहीं है। ये देखो हो गया। अभी उसको जाके हम लोग वहाँ लगा देंगे। ये नया वाला, ये पुराना वाला। ये देखिए कितना खराब, ये पुराना वाला है। ये अभी अपना नया वाला दरवाजे पे लगा देंगे। सादा काम है, कोई बड़ी बात नहीं है। इसको अभी दरवाजे में फिट करके लगा देंगे और इसको नीचे उधर जाके इसको लगा देंगे दरवाजे में। ये भी खराबी हुआ है, ये भी खराबी हुआ है। इसको भी अभी नया डाल देंगे, दोनों चेंज करेंगे। और नीचे का और ये ऊपर का दोनों चेंज कर देंगे। ये और ये वाला दोनों चेंज कर दिया। ये भी नया डाल दिया है, अभी ये भी नया ही डाल दिया है। दोनों चेंज कर दिए। अभी इसको फिटिंग कर लेते हैं। पहले इसको अंदर डाल लेते हैं। ये दूसरा वाला इधर एक इधर एक। अभी दरवाज़ा फिटिंग कर लेते हैं। ये देखिए, ये ऐसा स्लॉट कीजिए बस। ये स्लॉट इधर हो गया, फिर ये स्लॉट इधर हो गया। थोड़ा निकल के थोड़ा बाहर स्क्रू डाल से थोड़ा टाइट कीजिएगा, ये थोड़ा ऊपर हो जाएगा। ये देखिए इधर, फिर इसको स्लाइड लूज हो गया थोड़ा। थोड़ा टाइट ही जाएगा और स्लाइड। ये देखिए दरवाजा एकदम स्मूथ हो गया, ज़्यादा हिलता भी नहीं है, परफेक्ट हो गया। ये देखिए तो यहाँ पे स्क्रू
एकदम परफेक्ट हो गया। देखो एकदम आवाज़ भी नहीं, कुछ नहीं, एकदम स्मूथ हो गया।